भी साडा कुत्ता कुत्ता क्या करूं मैं मर कोई फुद्दू खींचना कोई सीखे नहीं, सीखे इनसे, सीखे सीखे इनसे, सीखे। अरे माँ ये तो बड़ा अच्छा बंदा निकला। कहाँ लड़ गया? मुंह पे कौन छींकता है? पागल हो क्या बिल्कुल? सुन बे पेलपिली गांड। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, वो गलती से हुआ यार। पता नहीं क्या कितना गंदी चीज है इसमें से छींकना। मैनर्स नहीं बिल्कुल। स्कूल गए हो नहीं गए हो? राशि ज्यादा नहीं बोलते बेबी। क्या कर रही तू? सॉरी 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 सॉरी, मैं नहीं रोक पाया यार, सॉरी। अरे भैया नहीं हो रहा मुझसे। ऐसा पागल हो क्या? पूरी छींक महाकार कर रही है। सॉरी सॉरी। नहीं हाय इतना गंदा आदमी बिल्कुल ही। अबे ना पता पागल हो गई हो बिल्कुल ही। आज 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 मजा आया। वाह, बहुत सुंदर लग रही है ताशी। इसी जगह का बाल खींचूंगा, सारे अखरोट जमीन पर गिर जाएंगे। पूरा मुंह गीला कर दिया छींक छींक के। छींका नहीं था ना अभी तो। हाँ तो वही चीज यार गंदे अच्छो वही स्प्रे वाला मेरे साथ किया ना हर। ये जरा ना टी शर्ट प्लीज बदल लो। 4 दिन से यही पहनी हुई है। 3 दिन हुए। हाँ 3 दिन ही सही। सफेद पीली बन गई है। एक नई टी शर्ट लाए तो मतलब वही उसी को ही घिस मारो और कोई कपड़ा ही नहीं। यार अच्छी लग रही है राशि, ये देख। सॉरी। हाँ तो हर समय यही पहने रहोगे। पजामा इंसान से मिल रही है, मैं पजामा पहनती हूँ। सोते हुए तो नहीं पहना ना, सोते हुए उतार दी। तुम बनियान पहन के वैसे ही सोते हो। There's nothing like no new in that। और जिम के लिए तुम्हारे कपड़े अलग है, आकर के यही कपड़े पहन लो, फिर उससे पहले वही। अरे यार अच्छी लगती है ना, और साफ है अभी बिल्कुल। गंद मची हुई है इसकी। हाथ साफ है, वो साफ है। राशि अपने सब्सक्राइबर से पूछ ले, भाई लोगों लड़कों सब बताओ, हम एक टी शर्ट 3-4 दिन चला लेते हैं। तुम बिना नहाए भी चला लेते हैं हम तो। तू तो बात हाँ करता है। नहीं मैं अपना नहीं बोल रही हूँ, मैं तुम्हारा ही बता रही हूँ। तुम्हारी ही वाणी बोल रही हूँ भाई। पानी बचाने का ठेका, कपड़ों का ठेका, हर चीज का ठेका तुम ही लोग ने ले रखा है। You are ugly, not me. So bye guys. Oops, ये गए। Bye guys, stay tuned and like करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, शेयर एक्सपीरियंसेस और stay tuned to Desi Mr. and Mrs. Vlog। रुक जा, मैं भी बोलने आ रहा हूँ राशि। बता बोलो। बाय गाइस। पागल हो गई है तो। हमारा कोरोना वाली वो इंडिया में थाली पिट चुकी है, यहाँ में दोहा में नहीं चलता ये सब चीजें। जा ऐसे। बेबी सुबह से नहीं नहाएगी ना तो मुंह ऐसे ही धुलेगा। Thank you so much. Bye guys. Look at me. वाह